आज मैं आपको बताऊंगा हमारी जो स्कूटी एक्टिवा है इसकी आप इंजन करते हैं तो हमने 3 बातों का ध्यान देना चाहिए जिससे हमारे इंजन की लाइफ ज़्यादा मिले। ठीक है, तो आज मैं तो जो सबसे पहली बात है सफाई का हमने ध्यान देना चाहिए। सफाई अगर आपने देखा होगा तकरीबन जो रोड पे काम करते हैं मैकेनिक बैठे होते हैं और सफाई का ध्यान देते हैं, जिस सफाई के ना ध्यान देने का हमारे इंजन की लाइफ नहीं मिल पाती। दूसरी बात है हमारी ये पिस्टन है, हम और साइज का बोर्ड बनाते हैं परंतु कई मैकेनिक क्या करते हैं कि पिस्टन का जो ये साइज है इसको टाइट करवा देते हैं। तो सबसे दूसरी बात है पिस्टन हमारा ये जो है ये गिरता हुआ होना चाहिए। अगर जितना पिस्टन फ्री होगा उसमें ही इसके इंजन की लाइफ ज़्यादा होगी। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि ये बात को ध्यान देना चाहिए। मैं हमारा सफाई एक पिस्टन टाइट नहीं होना चाहिए, तो ये गैसकेट पे किसी जो कीबोर्ड वगैरह नहीं चाहिए, गैसकेट हमेशा ओरिजिनल नहीं चाहिए। ठीक है, आपने देखा होगा यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो पड़ी है, फिटिंग भी दिखाते हैं, पर मेन मकसद फिटिंग से नहीं है। मेन मकसद है कोई भी अगर पिस्टन टाइट और सफाई, पिस्टन टाइट नहीं होना चाहिए सफाई का, ये प्रॉपर ध्यान रखें। तो प्लीज़ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारा जो चैनल है सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।